Hello students, welcome to the online platform of Shield Defense Academy. This is me, Abhimanyu, your English faculty, and today we are going to start off with an important lecture to give you a very idea of how we are going to cover the complete syllabus in the Step to Forge program, online program I should say rather. Okay, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा दैट वुड बी द फर्स्ट टॉपिक एंड दैट वुड बी एज यू कैन सी बिफोर योर स्क्रीन्स दैट इज आर्टिकल्स प्लस एडजेक्टिव्स. दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू कवर टुडे एंड लेट मी टेल यू आई एश्योर यू दैट इवन इफ अ स्टूडेंट एक ऐसा स्टूडेंट जो कि इससे पहले कुछ भी नहीं जानता आर्टिकल्स और एडजेक्टिव्स के बाद इसे एक लेक्चर के बाद ही वुड बी वेरी श्योर इनफ ही वुड बी कॉन्फिडेंट इनफ टू अटेम्प्ट एनी एग्जामिनेशन एंड इफ इन केस If any question comes on these two topics, that is articles or adjectives, I am very sure he would be able to completely blast it out, right? So, without any delays, let us begin with our first topic, that is articles and adjectives. Let me first of all give you a briefing of the complete topic, that what is article, what is adjective, and what are the important parameters that we are going to take up from these two topics. इस टॉपिक के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं. व्हाट इज एन आर्टिकल, व्हाट इज एन एडजेक्टिव, एंड आफ्टर दैट वी विल बी कवरिंग द होल इंपॉर्टेंट पोर्शन. देन व्हाट वी विल बी कवरिंग इज वी विल बी कवरिंग सम ऑफ द प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चंस. अलोंग विद दैट वी विल बी आल्सो कवरिंग सम प्रैक्टिस क्वेश्चंस इन दिस सेशन. सो एज आप लोगों को एक कंप्लीट फुल फ्लेज्ड आइडिया मिल जाए दैट किस तरह से इस टॉपिक का रेलेवेंस है हमारे रिटन एग्जामिनेशन में. So, let us begin with the topic. Let us see. As you can see before your screens, articles. पहले articles लिखा हुआ है. What is an article first of all? You all know, article आपको पता है क्या होता है? आप लोगों को याद होगा, आप लोगों ने बचपन में पढ़ा होगा. इसे हिंदी में कहते हैं उपबंध. Right? What do we call it? हम इसे हिंदी में बोलते हैं उपबंध. उपबंध क्या होता है? Basically, article क्या होता है? सबको मालूम है, there are three articles. A, an, there are three articles, we all know that. Now, what are we going to do? What are we going to understand by this topic? Articles में, please understand, मैं आप लोगों को बहुत basic चीजें नहीं बताने वाला जो आप लोगों ने अपने school time में पढ़ी थी. No, we are not going to cover that. What we are going to cover is that how articles is relevant in questions. अगर articles के ऊपर question बना करके दिए जाएंगे, then how we would be able to cover that particular question and in order to gain full marks. So, as you can see before your screens, you can see A and the. ये तीन articles होते हैं. We all know that. इनमें से आपको ये भी पता होगा A और an आपके क्या होते हैं? Indefinite article. और the क्या होता है? Definite article. Right? Now, what is an indefinite article? What is a definite article? First of all, we must understand the difference. A और an आपके इनडेफिनेट आर्टिकल क्यों कहलाए जाते हैं? बेसिकली क्योंकि ये अनसर्टन होते हैं अपने आप में, राइट? लेकिन लेट मी टेल यू, ए और एन को कोई बहुत ग्रेट यूज नहीं होता. जैसा आप लोगों को मालूम होगा, ए और एन में डिफरेंस क्या होता है, याद करिए आप लोगों ने अपने स्कूल टाइम में आपके टीचर्स ने आपको क्या पढ़ाया था. ए और एन में साउंड का डिफरेंस होता है, याद आया आपको? व्हाट इज द डिफरेंस? द डिफरेंस इज अबाउट साउंड. एक लगता है कॉन्सोनेंट्स के पहले और एन लगता है वॉवल्स के पहले. नाउ we all know that that's a very small thing, but what is useful in the paper is isse related kuch question kabhi agar aa gaye to aapko prepared rehna chahiye. But let me tell you, bahut simple questions nahi aayenge iske. Like there are certain students jo expect karte hai ki a honest man, right? Aisa koi question nahi aayega, because we all know that an honest hota hai, right? Aur a honest nahi hota. So this is something which is a very childish thing, aur ye UPSC kabhi puchega bhi nahi aapse. UPSC, however, can trick you. Trick you in what sense? Please see at the board. At the screens, you can see there are three words written. Now you can see on your screens, European Union University. Question आपसे मेरा ये है, इन तीन words के पहले क्या लगेगा? What would be used? What are you going to use? यहाँ पे A लगेगा या an लगेगा? सोच के बताइए मेरे को. What do you think? A European होता है कि आन यूरोपियन होता है? यू हैव टू थिंक. आई एम वेरी श्योर मेजोरिटी ऑफ द पीपल से यूरोपियन में ई स्टार्टिंग में लिखा हुआ है,
और अगर हम ई को हटा भी दे तब भी साउंड यू का आ रहा है. एंड वी ऑल नो ए ई आई ओ यू, ये पांच वर्ड्स आपके क्या होते हैं, वॉल्स होते हैं, और वॉल्स के पहले आन लगता है, तो आन यूरोपियन शुड बी द आंसर, राइट? हाउएवर माय फ्रेंड्स, यू आर रॉन्ग. अगर आप ऐसा सोचते हैं आप गलत हैं. इट इज ऑलवेज, प्लीज रिमेंबर, एज इट इज रिटन ऑन द बोर्ड, इट इज रिटन ऑन द स्क्रीन, इट इज अ यूरोपियन नॉट एन यूरोपियन, इट इज अ यूनियन नॉट एन यूनियन, इट इज अ यूनिवर्सिटी नॉट एन यूनिवर्सिटी. रीजन क्या है, वाई? देर आर सर्टन पीपल जो कि आर्ग्यू करते हैं कि सर ये तो आपके यू से लिखे गए, और यू ए ई आई ओ यू, ये पांच वर्ड्स आपके क्या होते हैं, आपके वॉल्स होते हैं. बट लेट मी टेल यू, यू कैन सी, आप देख सकते हैं, इट इज लाइक यूरोपियन का प्रोनंसिएशन यूरोपियन नहीं होता है, इट इज यूरोप. द करेक्ट प्रोनंसिएशन इज नॉट यूरोप. यूरोप हिंदी में य में ऊ की मात्रा लगा के लिखा जाता है, वो गलत है. हम अंग्रेजी के अनुसार बात कर रहे हैं यहां पे. इट इज यूरोपियन, इट्स नॉट यूरोप. इट इज वाई, as you can see before your screens, it is not you, it is y. So when we talk about y, y kya hai, consonant hai ki vowel hai? Definitely y is a consonant, right? To isiliye an european hone ke bajaye hamara answer kya hoga, a european. I hope ye clear hoga. Similarly it's not union, union nahi hota, it's union, right? It's y. Similarly it's not unique, it's unique. It's not university, it is university. It's Y. इन सब में Y का sound होता है, और जब Y का sound होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं आपके screens पर लिखा हुआ है. Now in that particular case, please understand that कि Y के पहले A लगता है या an लगता है. Answer is A. इसीलिए याद रखिएगा, कभी भी कोई word अगर आपका हो जिसमें कभी भी आपको U का sound पहला मिल रहा है, जैसे कि union हो गया, european हो गया, university हो गया, universal हो गया, यूनिक हो गया, कोई भी ऐसा वर्ड है, याद रखिएगा इनका पहला प्रोनंसिएशन वाई होगा, पहला वर्ड वाई का साउंड देगा, और करेक्ट प्रोनंसिएशन वाई होने के कारण यहां पे ए का इस्तेमाल होगा. ओके, सो ये एक प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन था, एक बार एनडीए में पूछा गया था एक क्वेश्चन, सो आई थॉट वाई टू लीव इट. अगर मान लीजिए कल को फिर अगर पेपर में आता है, सो यू शुड बी इन अ पोजिशन टू आंसर दैट. ओके, सो आई होप दिस कॉन्सेप्ट इज क्लियर टू यू पीपल, राइट? सो welcome on to the next portion now. So students, I hope till here the topic is clear to you, there are no doubts, right? Now we'll come on to the next portion, right? What is the next portion? Ab hum specifically keval articles ke upar baat karenge, theek hai? Abhi kuch der ka hamara jo session rahega wo articles ke upar focus rahega specifically. Now I am going to tell you apart from the basic things. Abhi tak to maine aapko ekdam basic bataya, kya bataya maine aapko, a aur an sound ka difference and all, right? Now what I would be covering is, I would be dealing with something which is more important and which is frequently found in your previous year paper examinations. Examinations like NDA, CDS, Air Force, or so on and so forth, whatsoever you are trying to appear in any examination, let me tell you, this is a rule that you are definitely going to encounter and is going to help you in the long run, right? So let us straight away hop on to the topic, that is articles. Now you can see before your screens, it is written very clearly. Ek rule likha hai, dhyan dijiye, many a, aur uske niche kya likha hai, many an, right? What is this, what is this all about? Many a many an kya hota hai, let me discuss it first of all. Before that let me give you one statement. Aap ek statement dekhiye, इसी के नीचे आप अपनी स्लाइड पे देख सकते हैं एक लाइन लिखी हुई है. एंड व्हाट इज दैट लाइन, लाइन देखिए, मेनी अ पर्सन वाज ड्राउंड इन द सी, मेनी अ पर्सन वाज ड्राउंड इन द सी. मेनी अ, मेनी अ का मतलब क्या हुआ, कई एक, शायद कई एक भी बोल सकते हैं ट्रांसलेट करके. पर्सन मतलब क्या होता है, पर्सन मतलब होता है व्यक्ति. ड्राउंड का मतलब क्या होता है, डूबना, पानी में डूबने को ड्राउन कहते हैं अंग्रेजी में. ड्राउन और सिंक दोनों कहते हैं, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है. जैसे याद रखिएगा, ड्राउन का इस्तेमाल तब करते हैं जब कोई इंसान या कोई जानवर, कोई भी प्राणी जिसके अंदर की आप यू कह सकते हैं सजीव, राइट, कोई भी अगर लिविंग बींग पानी में डूब रहा है उसे ड्राउनिंग कहेंगे.
लेकिन अगर कोई निर्जीव वस्तु, फॉर एग्जाम्पल जैसे आपने अगर एक ईंटा उठा करके, एक पत्थर उठा के पानी में फेंका, या आपने एक सुई डुबो दी पानी में, या यूं मान लीजिए एक जहाज डुबो दिया, टाइटैनिक डूब गया, तो इट इज ऑलवेज सिंक, राइट? याद रखिएगा, एक डिफरेंस क्लियर होना चाहिए आपको. एक बार पेपर में क्वेश्चन आ चुका था इसके ऊपर कि द शिप ड्राउंड इन द सी, राइट? तो ये गलत है. द शिप ड्राउंड नहीं, द शिप सैंक इन द सी. सिंक, सैंक, सैंक, राइट? सिंक का इस्तेमाल कब होता है? नॉन लिविंग चीज के लिए. आपने आप शिप करी, शिप की बात करी है. शिप मतलब पानी का जहाज होता है, राइट? और पानी के जहाज के लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे? सिंक का इस्तेमाल करेंगे. तो ये याद रखिएगा. Anyways, let us get back to our question that is written on the board. I want to make you understand this whole, the relevance of this whole topic, the relevance of this rule through a question, right? ये previous year paper question है, जैसा आप देख सकते हैं. Many a person was drowned in the sea, right? Many a person was drowned in the sea. कई एक आदमी पानी में डूब गया, या शायद कई लोग पानी में डूब गए, व्हाटएवर, शायद कुछ ऐसा मतलब है. इसमें एरर निकालना था आपको. द क्वेश्चन वॉज गिवन, इसके अंदर करना क्या था आपको? यू हैड टू फाइंड आउट एरर, स्पॉटिंग द एरर. क्वेश्चन आता हमारा एक पेपर में, वही है. नाउ देयर आर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स, जब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की बात आती है, व्हाट डू दे डू, व्हाट डू दे स्टार्ट डूइंग एक्चुअली, वो क्या करने लगते हैं? दे स्टार्ट रीडिंग द क्वेश्चन. वो देख के लगते हैं, कहते हैं कि हाँ भाई, मैनी person was drowned in the sea. इसका पढ़ के मीनिंग निकालते हैं, और उसके अकॉर्डिंग जो उन्हें ठीक नहीं लगता है, पढ़ने में सुनने में अच्छा नहीं लगता, वो उसे एरर बना देते हैं. However, let me tell you, आप ऐसा कभी मत करिएगा पेपर में, right? Because इसके आपको खास नुकसान हो सकते हैं. ठीक है, रीडिंग इज समथिंग इंपॉर्टेंट, बट इसको बहुत ज्यादा स्ट्रेच करने की जरूरत नहीं होती है. ठीक है, प्लीज सी, लेट मी टेल यू, इस क्वेश्चन को समझने के लिए, इस क्वेश्चन में एरर है या नहीं है ये जज करने के लिए, आपको एक रूल को ध्यान में रखना होगा, जो रूल आपके सामने ऊपर लिखा हुआ है. देख सकते हैं आप इस रूल को. द रूल सेज मेनी अ एंड मेनी एन, राइट? मेनी अ मेनी एन प्लस, इसके बाद क्या दिया है देखिए ध्यान से, सब्जेक्ट. सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है? कोई भी कर्ता. हिंदी में हम क्या बोलते हैं? इसे कर्ता. कर्ता मतलब कार्य को करने वाला, डूअर ऑफ द एक्शन, परफॉर्मर ऑफ द एक्शन इज कॉल्ड एज सब्जेक्ट, राइट? कोई भी इंसान, कोई भी जानवर, कोई भी निर्जीव वस्तु तक, यहां तक कि एक सब्जेक्ट हो सकती है, राइट? तो आप ये समझ के रखिए, सब्जेक्ट मतलब नेक्स्ट वर्ड जो इसके बाद आएगा, ओके? कोई भी नाउन या प्रोनाउन हो सकता है. तो आप देख सकते क्या लिखा है, द सब्जेक्ट शुड बी सिंगुलर. व्हाट डू वी मीन बाय दैट? मतलब यह है, जो नेक्स्ट वर्ड लगेगा, जो अगला शब्द इस्तेमाल होगा, वो हमेशा एक वचन होगा. दैट शुड ऑलवेज बी सिंगुलर, इट कैन नेवर बी प्लूरल. कीप दिस इन माइंड, जो अगला वर्ड होगा इसके बाद, वो क्या होगा? हमेशा सिंगुलर होगा. इट विल नेवर एवर बी प्लूरल. प्लीज गाइस, टेक केयर ऑफ दिस थिंग. सो अकॉर्डिंग टू दिस, अगर आप ध्यान से चेक करते हैं, प्लीज लुक एट द सेंटेंस अगेन. सेंटेंस क्या दिया है? मेनी अ पर्सन, मेनी अ दिया है, राइट? आप देखिए रूल में क्या लिखा है, मेनी अ. उसके बाद क्या दिया है, अगला वर्ड क्या है? पर्सन, राइट? पर्सन. व्हाट इज पर्सन ओवर हियर? पर्सन क्या है? सब्जेक्ट है यहां पे, राइट? पर्सन सिंगुलर होता है कि प्लूरल होता है, आपको बताना है. पहले तो ये बताइए, पर्सन इज सिंगुलर, राइट? भाई देखिए, पर्सन मतलब क्या होता है? व्यक्ति. व्यक्ति का मतलब कोई भी मनुष्य, कोई भी व्यक्ति हो सकता है, राइट? हो सकता है कि नहीं हो सकता है. सो ये सिंगुलर है कि प्लूरल है? इट इज सिंगुलर. व्हाई? क्योंकि इसका प्लूरल बनता है पर्सन्स, पीपल, राइट? ये इसका प्लूरल बनता है. एंड डेफिनेटली पर्सन आपका सिंगुलर यूनिट है. तो अगला वर्ड हमारा क्या दिया गया है यहां पे? पर्सन. तो यानी ये सही होगा, ये गलत होगा? रूल में लिखा है द सब्जेक्ट शुड बी सिंगुलर. सो व्हेन इट इज सिंगुलर, आई होप पर्सन यहां पे बिल्कुल ठीक दिया है, राइट? इसके अलावा आगे आप देख सकते हैं रूल में क्या दिया है. वर्ब कैसी लगती है? सिंगुलर अगेन. सिंगुलर यानी एक वचन क्रिया लगती है आपकी. एक वचन का मतलब क्या है? इज लगेगा, वॉज लगेगा, हैज लगेगा, या कोई भी मेन वर्ब भी लगेगी, तो वो भी सिंगुलर होगी. लेकिन इट शुड बी सिंगुलर. तो नाउ यू कैन सी फर्दर आगे क्या दिया है. पर्सन के बाद क्या लिखा है? वॉज ड्राउंड, राइट? वॉज ड्राउंड. वॉज दिया है कि वर दिया है? वॉज दिया है. वॉज इज सिंगुलर और प्लूरल? इट इज सिंगुलर, राइट? एंड इफ इट इज सिंगुलर, आगे जो भी रिमेनिंग है वो आपका क्या हो जाएगा? ऑब्जेक्ट हो जाएगा. सो अकॉर्डिंग टू दिस, अगर आप देखें
क्या ये सेंटेंस जो हमने लिखा है बोर्ड पे आपकी पीडीएफ में आपकी स्क्रीन पे आपके सामने है, दैट इज मेनी अ पर्सन वॉज ड्राउन्ड इन द सी, ये सही होगा कि गलत होगा? विल देयर बी एनी एरर? नो, दिस सेंटेंस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. द आंसर इज नो एरर, राइट? बिकॉज एज पर द रूल्स इज मेनी के बाद अगला वर्ड हमारा क्या होगा? सिंगुलर. वर्ब कैसी लगेगी? सिंगुलर प्लस ऑब्जेक्ट. सो अकॉर्डिंग टू दिस हमने मैच करके देखा है एंड एवरीथिंग ओवर हियर फाइंड्स आउट टू बी सिंगुलर. सो अकॉर्डिंगली देयर शुड बी नो एरर, देयर इज नो मिस्टेक, देयर इज नो फ्लॉ इन द सेंटेंस एंड द आंसर इज नो एरर. सो गाइस, आई होप टिल नाउ द थिंग्स आर क्लियर टू यू. ओके, सो नाउ इफ यू हैव रियली अंडरस्टूड दिस, लेट अस टेक अ क्वेश्चन नाउ, राइट? एक क्वेश्चन लेते हैं, समझते हैं, राइट? एंड अकॉर्डिंगली ये क्लियर हो जाएगा कि आपको समझ में आया है कि नहीं आया, ठीक है? After that, at the end of the session, we'll be covering more of the questions on this topic. But till now, अभी तक हम लोगों ने एक example देखा, दो rules देखे, right? Now, what we'd be doing is, we'll be taking one more sentence. Then we'll be moving to another topic, okay? So, you can see before your screens क्या लिखा है? Many habits are injurious to health, right? Many habits are injurious to health, but the people are blind to the फैक्ट. ओके, इस सेंटेंस में, इस वाक्य में आपको एरर निकालना है. ये प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन है सीडीएस का, थोड़ा पुराना है, इट इज नियरली लाइक 2006 या 7 का होगा, बट इट इज इंपॉर्टेंट क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर का क्वेश्चन है तो अभी भी आ सकता है, ठीक है? सो वी सी दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन नाउ. अब आपको इसमें एरर देखना है, आपको उसको देखना है, ढूंढना है, समझना है whether there is an error or not. पहले अभी तक जो आप लोगों ने पढ़ा जिस रूल को, ध्यान से देखिए, try to put it up in the sentence and accordingly answer निकालिए. Pause करिए अपनी screens को 30 seconds के लिए और उसके बाद आप मेरे को इसका answer बताइए, आपको क्या लगता है. Fine? So I hope you students might have solved it till now. Now let me see the question. Let me show you. What is the thing? What is it say? What is the question saying to us? It is saying many habits are injurious to health, but the people are blind to the fact. कई सारी आदतें सेहत के लिए हानिकारक होती हैं, पर लोग सत्य को झुटला देते या अनदेखा कर देते हैं. यही मतलब है इसका, ठीक है? So, इस sentence में क्या कोई गलती है? Let us check it out. Many पहले starting में देखिए क्या दिया है? Many you can see that, right? Many दिया है. Many के बाद as you can recollect the rule that I told you, many के बाद अगला word क्या होता है? Singular. Subject क्या होता है? Singular. इस sentence में subject क्या है? Many क्या दिया है? Habits. Habit दिया है कि habits दिया है? क्या दिया है? Habits दिया है. और होना क्या चाहिए था? Singular. Habits singular है कि plural है? Habits जो दिया हुआ है वो तो plural है और हमें क्या चाहिए? Singular. यानी हमारा error क्या है? Habits के बदले क्या होगा? Habit होगा. Right? So this is how you find out the error. आगे देखिए, many habits, उसके बाद क्या दिया? Are injurious to health. Verb कैसी लगती है? Singular. Again, habit की जगह पे habits दे दिया था और are की जगह पे इन्होंने क्या दे दिया? Is दे दिया है. Now you can see, यहाँ पे दो दो mistakes हैं और वो भी एक साथ हैं दोनों. Right? So यहाँ पे correct sentence आपका क्या होगा? Many a habit is injurious to health. I hope this question is clear to you. I hope आपका answer भी वही रहा होगा जो मैंने बताया आप लोगों के साथ अभी discuss करा. इससे match करता है. अगर match करता है तो definitely you can say आपको ये topic समझ में आ गया है, right? So अभी के लिए मैं इस चीज को इतने तक रखता हूँ. We'll be further solving some more questions on this. But before that, let me come on to another topic, another important topic. आर्टिकल्स में आपको बेसिकली मेनी अ मेनी आन के ऊपर ज्यादा फोकस करना था. इसके क्वेश्चन आते हैं पेपर में. अब इसके बाद हम चलते हैं दूसरे टॉपिक की ओर. सो स्टूडेंट्स, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट अप विद द न्यू टॉपिक, दैट इज एडजेक्टिव. आई टोल्ड यू इन टुडेज सेशन वी विल बी कवरिंग टू टॉपिक्स, दैट इज आर्टिकल्स एंड एडजेक्टिव्स. आर्टिकल्स में जितना भी रिलेवेंट था वो मैंने कवर कर दिया है. नाउ व्हाट आई बी डूइंग इज आई वुड बी कवरिंग what I would be covering adjectives. Okay, so let us delve into the topic adjectives. You can see before your screens adjective. पहली बात तो समझ लीजिए adjective होता क्या है. Adjective को हिंदी में आप बोलते हैं विशेषण.
विशेषण क्या होता है? विशेषण होता है वो जो कि संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता बताता है, यानी किसी भी नाउन या प्रोनाउन की क्वालिटी बताने का काम करता है। सिंपल भाषा में अगर मैं बात करूं तो काम क्या होता है एडजेक्टिव का? किसी की भी क्वालिटी बताना। फॉर एग्जाम्पल, अ काइंड मैन, राइट, अ लेजी लेडी, राइट, अ लेजी लैड, राइट, इस तरह से, या कोई भी अ ग्रेट मैन, ठीक है, महात्मा गांधी वॉज ग्रेट, राइट, इस तरह से हमने बोला। सो इन दैट केस वी आर टॉकिंग अबाउट महात्मा गांधी। वॉट इज महात्मा गांधी? महात्मा गांधी इज ग्रेट, राइट। सो यू कैन अंडरस्टैंड योर सेल्फ दैट व्हाट आर वी ट्राइंग टू डू, व्हाट आर वी ट्राइंग टू टॉक अबाउट, वी आर ट्राइंग टू से, वी आर ट्राइंग टू गिव अ क्वालिटी ऑफ द पर्सन। हम किसी व्यक्ति की क्वालिटी के बारे में बात करने की कोशिश कर रहे हैं, और जब भी हम ऐसा करते हैं देन दैट मीन्स वी आर यूजिंग एन एडजेक्टिव, राइट। एडजेक्टिव के बहुत टाइप्स होते हैं। टू बी वेरी फ्रैंक, अगर आप कोई भी बुक खोल करके देखेंगे, यूड बी फाइंडिंग, यू कुड फाइंड सेवरल टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव गाइस। लेट मी टेल यू, लाइक पहले तो एक पूरा एक लिस्ट, एक पर्रा बना होता है पूरा, बहुत क्लियरली क्या लिखा रहता है। एडजेक्टिव क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव होता है, फिर उसके बाद उसमें बहुत टाइप्स आते हैं, कार्डिनल एडजेक्टिव, ऑर्डिनल एडजेक्टिव, मल्टीप्लिकेटिव एडजेक्टिव, सो ऑन एंड सो फोर्थ, बहुत टाइप के एडजेक्टिव होते हैं। फिलहाल हम वो सब नहीं करने वाले, वी आर नॉट गोइंग टू डू दैट, राइट। हम सीधे बात करने जा रहे हैं पेपर में क्वेश्चन कैसा आता है, राइट, एडजेक्टिव का यूज क्या है पेपर में, किस तरह से, हाउ डू वी नो कि एडजेक्टिव कैसे आएगा पेपर में। फॉर दैट यू नीड टू नो स्ट्रेट अवे व्हाट आर द रूल्स रिलेटेड टू एडजेक्टिव। एडजेक्टिव वैसे काफी बड़ा चैप्टर है, तो मैं इसमें कंप्लीटली तो इसको कवर नहीं कर पाऊंगा, लेकिन हाँ, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट, इसके दो पोर्शंस होते हैं वो मैं कवर करूंगा। पार्ट वन इज, यू कैन सी बिफोर योर स्क्रीन्स, आप देख सकते हैं बोर्ड पे क्या लिखा है, स्क्रीन्स पे आपकी एक रूल लिखा है अ ग्रेट मेनी, और उसी के नीचे क्या लिखा है अ गुड मेनी, राइट। इसका मतलब क्या होता है, अ ग्रेट मेनी का मतलब क्या है और अ गुड मेनी का मतलब क्या है? देखिए, ग्रेट का मतलब क्या होता है, महान, राइट, गुड का मतलब क्या होता है, अच्छे। सो ग्रेट और गुड, डिफरेंस तो क्लियर है। मेनी मतलब क्या होता है, कई, राइट। अ ग्रेट मेनी का मतलब सिंपली वही है जो आपने नॉर्मली सीधी भाषा में आप बोलते हैं, मेनी ग्रेट, ओके। जैसे कई महान लोग थे, देयर वर मेनी ग्रेट पीपल, आप ऐसे बोलते हैं। उसी चीज को अ ग्रेट मेनी के फॉर्मेट में भी बोला जाता है, लेकिन कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि ऐसे भी बोला जा सकता है, राइट। और याद रखिएगा, यूपीएससी की खासियत होती है कि वो पेपर में वो नहीं देता जो कि बहुत नॉर्मल है, बहुत कैजुअल है, वो उन चीजों को देता है जो कि नॉर्मल तो है लेकिन उनको अबनॉर्मल वे में ट्रिक करके, घुमा करके आपसे पूछेगा। दिस इज व्हाट यूपीएससी इज फेमस फॉर। यूपीएससी आपसे कुछ भी घुमा के पूछेगा, सीधा नहीं पूछेगा। चीजें सिंपल है, आई मीन टू से, ऐसा नहीं कि कुछ भी बहुत टफ है, नो, इट इज नॉट वेरी टफ, बट द थिंग इज उसको पूछने का अंदाज ऐसा है, ये है, आदमी दो मिनट के लिए डाउट में आ जाता है कि ये वही है जो मैंने पढ़ा था एक टाइम पे, राइट। सो इन ऑर्डर टू अवॉइड दैट कंफ्यूजन, आई एम कंडक्टिंग दिस वीडियो लेक्चर सो दैट यू वुड बी एबल टू कॉम्प्रिहेंड एवरीथिंग इन द पेपर। इफ इन केस अगर ये क्वेश्चन आता है, यू वुड बी एबल टू टियर इट अपार्ट, राइट। लेट अस सी, अ ग्रेट मेनी, नीचे क्या लिखा है, अ गुड मेनी। अ ग्रेट मेनी का मतलब क्या है, मेनी ग्रेट। अ गुड मेनी का मतलब क्या होता है, मेनी गुड, कई सारे अच्छे लोग, कई सारे महान लोग। ये इसका मीनिंग में है, ये इसका तात्पर्य, ये इसका अनुवाद है हिंदी में, ठीक है ना। आप देख सकते हो, मैं एक रूल लिखा है इनके बाद, व्हाट इज द रूल ऑल अबाउट, व्हाट इज द रूल से, द रूल से इज इनके बाद लगने वाला अगला वर्ड यानी सब्जेक्ट, राइट, दैट वुड बी प्लूरल, राइट। क्या होगा, प्लूरल होगा, बहुवचन होगा, प्लीज रिमेंबर दिस, राइट, इट विल नॉट बी सिंगुलर, इट वुड बी प्लूरल, राइट। इसके अलावा वर्ब जो लगेगी वो क्या होगी, सिंगुलर, राइट, सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होगा, प्लस ऑब्जेक्ट होगा, राइट। अब कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है, अब इस रूल को हमें फॉलो करना है। वी डोंट ओनली जस्ट हैव टू नो कि अच्छा अच्छा ये सिंगुलर होता है, प्लूरल होता है, व्हाट डू वी डू आफ्टर दैट, उसका यूज क्या है। द यूज इज दैट वी हैव टू इनकॉर्पोरेट ऑल दीज थिंग्स into our questions. Whenever we deal with questions, we have to remember that. कहीं पे भी a great many देखा, like okay, a great many मैंने पढ़ा था, you have to incorporate that rule. Rule रट के देखे बेटा, एक बहुत स्पष्ट बात आपको बताता हूँ बच्चों, रूल रट करके किसी का भला नहीं होता है। रूल को जब तक आप implement नहीं करना सीखेंगे, it is useless, it is worthless, right? Knowledge without application is of no use,
ओके सो इस तरह से आपको समझना होगा कि ये रूल तो ठीक है, अब इसको इनकॉर्पोरेट कैसे करना है, इसके बाद याद क्या रखना है, इसके बाद याद ये रखना है, जैसे आप देख सकते हैं कि अ ग्रेट मैनी दिया हो चाहे अ गुड मैनी दिया हो, कुछ भी दिया दोनों में से, द नेक्स्ट वर्ड वुड ऑलवेज बी व्हाट, इट शुड बी प्लूरल, एंड फॉलोइंग दैट द वर्ब शुड ऑलवेज बी प्लूरल, यानी जो संज्ञा होगी सर्वनाम होगा कोई भी कर्ता होगा वो भी बहुवचन होगा, एवं उसके बाद में जो क्रिया होगी जो वर्ब होगी वे भी बहुवचन होगी, एक वचन का प्रयोग नहीं होगा. लेट मी एक्सप्लेन इट टू यू विद वन एग्जाम्पल, यू कैन सी वन एग्जाम्पल, जैसे कि आपके सामने है एग्जाम्पल, क्या लिखा है, अ ग्रेट मैनी ऑफ अस, सॉरी अ गुड मैनी ऑफ अस वर सेलेक्टेड फॉर द कैंपेन, राइट, अ गुड मैनी ऑफ अस वर सेलेक्टेड फॉर द कैंपेन. नाउ अ गुड मैनी ऑफ अस का मतलब क्या है, कई सारे हम अच्छे लोगों में से, राइट, हम कई सारे अच्छे लोग, गुड का मतलब क्या, अच्छा, मैनी मतलब कई, कई सारे हम अच्छे लोग, राइट, ये इसका मतलब है. ऑफ, उसके बाद अगला वर्ड देखिए, ध्यान से नोटिस करिए क्या दिया है, अगला वर्ड क्या दिया, अस, अस सिंगुलर होता है कि प्लूरल होता है, सोच के बताइए मुझे, अस सिंगुलर और प्लूरल, अस बना किससे, वी से, वी सिंगुलर है कि प्लूरल प्रोनाउन है, इट इज प्लूरल, राइट, आई सिंगुलर होता है, आई का प्लूरल क्या होता है, वी, राइट, तो आई का जब प्लूरल क्या होता है, वी, तो वी से ही तो अस बना है. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि अ गुड मैनी ऑफ अस, जो अगला वर्ड अस दिया है, दैट इज प्लूरल, राइट, और अगर वो प्लूरल है, राइट, निफिन केस इट इज प्लूरल, राइट, व्हाट डू यू नीड टू कीप इन माइंड, अगला वर्ड हमारा क्या होता है, प्लूरल, यानी ये सही दिया है हमको. ओके नाउ अब आप आगे देखिए क्या दिया है, वर सेलेक्टेड, क्या दिया है, वर सेलेक्टेड, सो एज आई वाज सेइंग वाज नहीं वर दिया है, वर क्या होता है आपका, प्लूरल. रूल देखिए, रूल में क्या लिखा हुआ है, रूल में बहुत क्लियरली लिखा है कि अगली लगने वाली वर्ब भी क्या होगी, प्लूरल होगी, क्यों, क्योंकि रूल सेज सो. सो अकॉर्डिंग टू दिस, अगर हम ध्यान से देखें, अ गुड मेनी ऑफ अस वर सेलेक्टेड फॉर द कैंपेन, राइट, सो इन दैट पर्टिकुलर केस आप देख पा रहे होंगे कि व्हाटएवर वी आर ट्राइंग टू से इज अकॉर्डिंग टू द रूल, तो इसका मतलब ये सेंटेंस सही है कि गलत है, इट इज एब्सोल्युटली करेक्ट, द सेंटेंस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. यहां पे जो वर्ब लगेगी वो प्लूरल है, जो सब्जेक्ट लगेगा वो प्लूरल है, एवरीथिंग इज अकॉर्डिंग टू द रूल, सो आंसर इज नो एरर, राइट. प्लीज अंडरस्टैंड दिस इज व्हाट यू हैव टू मेंटेन इन द पेपर, राइट, इस चीज को पेपर में आपको मेंटेन करना होगा. ओके नाउ लेट अस टेक अनदर एग्जांपल, क्या दिया है, अ ग्रेट मेनी फ्रीडम फाइटर्स डाइड फॉर आवर सेक, अ ग्रेट मेनी फ्रीडम फाइटर्स डाइड फॉर आवर सेक, कई सारे महान क्रांतिकारी जो स्वतंत्रता संग्राम में जिन्होंने भाग लिया था, स्वतंत्रता सेनानी जो थे, उन्होंने हम लोगों के लिए अपना जीवन दांव पे लगा दिया, उन्होंने अपना जीवन समर्पित कर दिया हमारे लिए, राइट, और ये सच भी है क्योंकि आज उन्हीं की वजह से हम अपनी आज़ादी को, जो सो कॉल्ड हमारी आज़ादी है, जो कुछ भी बोलना कुछ भी कहना, राइट, ये हम लोग इंजॉय कर रहे हैं उन्हीं के त्याग से. सो वी कैन सी ऑन द बोर्ड दैट अ ग्रेट मैनी फ्रीडम फाइटर्स डाइड फॉर आवर सेक, ये सेंटेंस आपका है, क्या इस सेंटेंस में कोई गलती है, सोच के बताइए, वीडियो को पॉज कर लीजिए 30 सेकंड के लिए, देखिए सोचिए और एकदम सटीक आंसर दीजिएगा, रूल से मैच करके दीजिएगा, पॉज योर वीडियो एंड यू कैन सी दैट. ओके सो आई होप टिल नाउ यू वुड हैव कवर्ड दिस, राइट. नाउ अब हम क्या करेंगे, लेट अस मैच द रूल, राइट, अ ग्रेट मेनी फ्रीडम फाइटर है कि फाइटर्स है, फाइटर्स है, और अगला वर्ड क्या लगना था, प्लूरल, यानी ये सही है. आगे देखिए वर्ब क्या दी है, डाइड, डाइड सिंगुलर है कि प्लूरल है, बताइए व्हाट इज डाइड, डाइड इज सिंगुलर और इज इट प्लूरल, व्हाट इज दिस, दिस इज नीदर सिंगुलर नॉर प्लूरल, ये आपको बिल्कुल, ये पास्ट टेंस में है, तो यानी ये सेंटेंस एक्चुअली पास्ट इंडेफिनिट में है, तो आप इसमें वर्ब का कोई एरर नहीं निकाल सकते, डाइड को सही मानेंगे आप यहाँ पे, ठीक है, और फ्रीडम फाइटर्स ऑलरेडी दिया हुआ है, इस हिसाब से इस सेंटेंस में कोई गलती नहीं है, द सेंटेंस इज कंप्लीटली नो एरर. ओके सो आई होप दीज थिंग्स आर क्लियर टू यू,
I hope you were able to understand and comprehend everything that is given over here, right? So this was the part one of adjectives that we had discussed till now, right? Now what are we going to do? We are going to talk about another part, right? We are going to talk about the part two of adjectives. Let us delve into that. So students, till now, what did we study? Till now, we have covered about adjectives part one, right? Now, we are going to talk about adjectives part two. What is this all about? Aap dekh sakte hain. Now, we are going to talk about another important rule. And what is the rule? Written on your screens over here. Now, you can see very well that when we talk about adjectives part two, there is a rule written. A large number of and the large number of. Or you can simply say as it is written, a number of and the number of, right? Ye word aapne kai bar suna hoga, a number of or the number of. Jaise kai bar bolte hai, a number of boys, a number of girls, the number of students, right? Is tarah se aapne suna hoga. Iske upar question zarur aata hai, right? You can expect 1 to 2 questions in NDA and 2 to 3 questions in CDS over this particular topic, right? So, hum log isko thoda sa dekh lete. We shall study this in great detail and after that we'll be taking up the practice questions, okay? So, you can see on your screens kya likha hai? A number of or the number of. Ye dono adjectives hai, right? Inke baad kya likha hai? Dekhiye, in dono ke baad agla lagne wala jo subject hota hai, wo kya hota hai? It is always plural, right? As it is written on the board, it is always plural. Bahuvachan hota hai, right? जैसे कि इसका मतलब क्या है, मान लीजिए अगर किसी ने बोला अ नंबर ऑफ बॉयज या अ नंबर ऑफ बॉय, तो करेक्ट क्या होगा? अ नंबर ऑफ बॉयज होगा, राइट? सिमिलरली अगर द नंबर भी दिया है तब भी वो चीज सेम होगी. जैसे द नंबर ऑफ गर्ल्स होगा, गर्ल नहीं गर्ल्स, एस लगेगा, राइट? सो यू मस्ट रिमेंबर दिस थिंग, दिस इज इंपॉर्टेंट, राइट? कि अब इन दोनों के बाद लगने वाला अगला वर्ड चाहे अ नंबर दिया हो चाहे द नंबर दिया हो, द नेक्स्ट वर्ड वुड ऑलवेज बी व्हाट? इट वुड बी प्लूरल. ओके, नाउ प्लूरल तो होगा. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट समथिंग मोर इंपॉर्टेंट. नाउ हियर इज द कैच दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड. इसके आगे रूल थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है. देखिए, समझिएगा ध्यान से, बहुत आराम से समझिएगा. मैं बहुत धीरे से आराम से आपको समझाऊंगा क्लियरली, ताकि आपको कोई डाउट ना रहे इसमें, ठीक है? यू कैन सी आगे क्या लिखा है. इसको दो एरोज में बांट दिया गया है. दो एरोज किसके लिए? या अब यहां पे रूल डिवाइड हो जाता है, अब अलग रूल होगा, अब अलग अलग एंगल से रूल चलेगा, ठीक है? कैसे? देखिए, ऊपर आप देख रहे होंगे वर्ब लगी है. ऊपर वाले एरो में वर्ब क्या दिखी है? प्लूरल. और नीचे वाले एरो में देखिए क्या दिया? वर्ब दिया सिंगुलर, राइट? एक वचन. तो ऊपर वाली प्लूरल एक बहुवचन और नीचे वाली जो वर्ब है वो एक वचन. ये कैसे? इसका मतलब, इसका मतलब ये है, याद रखेंगे कि अ नंबर ऑफ हो चाहे द नंबर ऑफ हो, डजंट मैटर, इन दोनों के बाद अगला वर्ड यानी जो सब्जेक्ट होगा वो प्लूरल होगा. जैसे बॉयज, गर्ल्स, स्टूडेंट्स, बुक्स, पीपल, बिल्डिंग, व्हाटएवर, अगला वर्ड प्लूरल यानी बहुवचन ही होगा. बट वन थिंग दैट यू नीड टू नो, वन थिंग दैट यू नीड टू कीप इन माइंड इज अ नंबर ऑफ के साथ जो वर्ब लगेगी दैट शुड बी प्लूरल. अ नंबर ऑफ के साथ जो वर्ब लगेगी दैट वुड बी प्लूरल. वेयर एज द नंबर ऑफ के साथ जो वर्ब लगेगी दैट वुड बी सिंगुलर. दैट इज द कैच दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड. दिस इज द थिंग दैट यू नीड टू नो. दिस इज द थिंग दैट यू नीड टू ग्रैब आउट ऑफ दिस सेशन, राइट? देखिए कैसे, दोबारा एक्सप्लेन करता हूं मैं आपको. अ नंबर ऑफ, द नंबर ऑफ, राइट? अ नंबर ऑफ के बाद अगला वर्ड क्या होगा? प्लूरल. द नंबर ऑफ के बाद भी अगला वर्ड क्या होगा? प्लूरल. मतलब दोनों के बाद नेक्स्ट वर्ड यानी जो सब्जेक्ट होगा क्या होगा? प्लूरल होगा, राइट? बट आगे जो क्रिया यानी वर्ब लगेगी, ये याद रखना है आपको, अ नंबर ऑफ के साथ प्लूरल वर्ब्स लगेंगे. प्लूरल मतलब कैसे? आर, वर, हैव, इन सब का इस्तेमाल होगा. वेयर एज अगर आप द नंबर ऑफ की बात करते हैं तो द नंबर ऑफ के साथ जो वर्ब्स लगेगी वो क्या होंगी? सिंगुलर होंगी. दैट मीन्स इज, was, has, इसका इस्तेमाल होगा, राइट? दिस इज वॉट यू नीड टू कीप इन माइंड. और यही क्वेश्चन हमारे पेपर में एक नहीं कई बार आया है. सो आई होप दिस कॉन्सेप्ट इज अंडरस्टैंडेबल टू यू, राइट? यू कैन अंडरस्टैंड दिस, यू कैन कॉम्प्रिहेंड दिस.
लेट अस अंडरस्टैंड दिस, जो भी मैंने अभी आपको बताया, लेट अस अंडरस्टैंड दिस थ्रू द हेल्प ऑफ सम एग्जांपल्स, राइट? कुछ एग्जांपल्स देखते हैं. एज यू कैन सी बिफोर द बोर्ड, आप देख सकते हैं दो एग्जांपल्स लिखे हैं. एग्जांपल नंबर वन क्या दिया है? अ लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स हैव रीच्ड कोलकाता. अ लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स हैव रीच्ड कोलकाता. कई माइग्रेंट्स क्या होते हैं? प्रवासी. आप देख पा रहे होंगे इस समय माइग्रेंट लेबरर्स का भी क्राइसिस चल रहा है, यहां वहां मजदूर जा रहे हैं, राइट? इन्हें माइग्रेंट्स कहते हैं, जो प्रवास करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, राइट? सो क्या कहा गया है? अ लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स, राइट? अ लार्ज नंबर ऑफ, पहले तो रूल मैच करिए. अ लार्ज नंबर ऑफ, अ नंबर ऑफ दिया है, अ नंबर ऑफ के बाद अगला वर्ड हमारा क्या होगा? प्लूरल, राइट? ध्यान से देखिए क्या दिया. अ लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स की माइग्रेंट, माइग्रेंट्स दिया है, यानी सही है, राइट? अगला एग्जाम्पल नीचे देखिए, एक और चीज दी हुई है. क्या दिया है बताया गया? द लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स, द लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स. सेम वही है, बस अंतर क्या है, ऊपर वाले में अ दिया था, नीचे वाले में क्या दिया? द दिया है. तो द लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स, द लार्ज नंबर ऑफ, द नंबर ऑफ के बाद अगला वर्ड क्या लगेगा? सेम प्लूरल, यानी सब्जेक्ट दोनों के बाद क्या लगता है? आई टोल्ड यू एज इन द रूल इट इज रिटन, सब्जेक्ट क्या होगा? प्लूरल. माइग्रेंट्स, माइग्रेंट्स देखिए दोनों में सेम है, यानी वो सही है. अब इसके आगे रूल इंपॉर्टेंट है, राइट? यहां पे वो लोग आपको ट्रिक करेंगे. क्वेश्चन जैसे आएगा, दे विल बी ट्रिकिंग यू इन नो फर्दर पोर्शन ऑफ द क्वेश्चन. कैसे? देखिए आगे आप ऊपर वाले सेंटेंस में देख सकते क्या दिया है. अ लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स Have reached Kolkata. Have reached Kolkata. Have लगा है. क्यों? क्योंकि a large दिया है. A number of दिया. A number of के साथ, I told you, a number of के साथ जो हमारी verb लगेगी वो कैसी होगी? Plural. Right? इसीलिए ऊपर वाला क्या है? हमारा सही है. Whereas, when we talk about the second sentence, आप second में देखिए क्या दिया है. The large number of migrants coming from Kolkata has been denied बेसिक सर्विस, राइट? जो लार्ज नंबर ऑफ माइग्रेंट्स कोलकाता से आ रहे हैं, जो इतने सारे माइग्रेंट जो कोलकाता से आ रहे हैं, उनकी संख्या जो है, उस संख्या के बारे में हम बात कर रहे हैं. ध्यान से देखिए आगे नीचे क्या लगा है, उसके बाद वर्ब क्या लगे? फ्रॉम कोलकाता हैज बिन डिनाइड बेसिक सर्विस. हैव नहीं होगा, हैज होगा. दिस इज व्हाट यू नीड टू रिमेंबर, दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस टॉपिक, राइट? So I hope ये concept आपको clear होगा. Please remember guys, a number of, the number of के questions, there are ample of questions present in the previous year paper questions, right? So when you find out, when you go through that, please do not make this mistake. Try to remember, try to recollect whatever I've told you. A number of, the number of, subject के बाद जो आपका जो अगला word होगा, that would be plural, लेकिन verbs में difference होगा, right? So you need to keep this in mind, right? Keep revising this. Try to solve some questions on this and definitely I hope आपको ये clear रहा होगा जितना मैंने बताया, क्योंकि मैंने बहुत simple और crisp language में कोशिश करी है cover करने की, right? So we'll keep it till here for adjectives, okay? Now we'll coming on to the next session. So students, till now what did we cover? What all have we covered till now? Till now, firstly we covered articles. In articles, what did we cover? We covered many a, many an. We also covered, there are some petty questions related to use of articles, pronunciations that are important. Secondly, we covered adjective. In adjective, we covered two portions. In the A portion, we covered a great many, a good many. And in the later portion, what did we cover? We covered a number of and the number of. Okay? So, till now, I hope you would have understood the things, you would have gone through the lectures, right? And now, let us do one thing. So, now it's time to have a check on yourself whether you are able to comprehend the things in a way that I've taught you or not, right? I have mentioned some 10 questions based on previous year papers and along with that, there are some model set questions also, right? So, what we'll be doing is, we would be covering all these 10 questions. I hope you can see them on your screen, right? These 10 questions are very important. I have given you spotting the errors.
अभी तक आप लोगों ने जो कुछ पढ़ा है उसी के ऊपर बेस्ड मैंने आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस दिए हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इनको समझ पा रहे होंगे, देख पा रहे होंगे। एक एक करके लेट अस सॉल्व देम वन बाय वन क्विकली, राइट, एंड लेट अस चेक आवर परफॉर्मेंस। ओके, सो लेट अस गेट स्टार्ट। प्लीज सी क्वेश्चन नंबर वन। एज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन्स, मेनी अ लेबरर्स हैव रिसीव्ड फ्री रेशंस supply, right? Many a laborers have received free ration supply. Tell me one thing, क्या यहां पर आपको कोई error दिखता है? Do you find any error? Well, let me tell you, there is an error over here. What is the error? Many a laborers have received free ration supply. Please see, please understand one thing. So, here in this question number one, the error is many a laborers. First of all, many a ke baad yaad kariye what was the rule. Many a ke baad next word aapka kya hota hai? Singular. Verb kya hoti hai? Singular. Now if you see the sentence, kya galti hai? Laborers ke badle kya hoga? Laborer and aur koi galti hai? Yes, there is a mistake. Have ke badle kya hoga? Has. So the correct answer would be many a laborers के बदले laborer और have के बदले has. Many a laborer has. I hope this is clear to you, right? We have completed the details of that rule. Now please match it with the rule that I have given you earlier, right? Question number two, we can see a great many scholars have given their hypothesis, right? A great many scholars have given their hypothesis. A great many, क्या रूल था? A great many के बाद next word would be plural, right? And the verb following would also be plural. If you see, a great many scholars, that is right. इसके बाद क्या दिया है? Have, right? Given their is also correct क्योंकि their क्या है? Plural से बना है. So according to this, क्या ये सेंटेंस कहीं से गलत है? No. The answer is no error. ये सेंटेंस आपका बिल्कुल सही है. Okay? Coming on to question number 3, you can see क्या दिया है? In this market, many a orange is quite cheap. In this market, many a orange is quite cheap. क्या कोई गलती है? Let us see. In this market, fine. Many a दिया है. Many a के बाद next word आपका कैसा होता है? Singular या plural? It should be singular. Plus verb कैसी लगती है? Singular. Please see, many a क्या दिया है? Orange. उसके बाद क्या दिया है? Is quite cheap. So orange singular है. Is भी क्या है? Singular है. Right? क्या कोई गलती है? यहाँ पे कोई गलती नहीं है. Right? क्या आंसर होगा यहाँ पे? No error. Wrong. यहाँ पे error है. There is an error. हालांकि वो नहीं है जो सिंगुलर प्लूरल ठीक दिया है, बट अगर आप ध्यान से नोटिस करें, मैंने आपके सामने जब मैं आपको मेनी अ मेनी आन पढ़ा रहा था, याद करिए मेनी अ के नीचे एक और रूल था मेनी आन. आन कब लगता है बताइए? व्हेन डू यू यूज आन? सिंपली टू अंडरस्टैंड, ए और आन के बीच में डिफरेंस क्या होता है? ए कब लगता है? कॉन्सोनेंट्स के पहले. आन कब लगता है? वॉल्स के पहले. टेक अ लुक एट द स्क्रीन. क्या दिया है? मेनी अ ऑरेंज दिया है. ऑरेंज. ऑरेंजेस नहीं है वो, ठीक है, बट क्या दिया है? ऑरेंज. ऑरेंज कॉन्सोनेंट है कि वॉल है? ओ से स्टार्ट हो रहा है. इट्स अ वॉल. इट्स अ वॉवल, राइट? नाउ इन दैट केस वॉल्स के पहले क्या लगता है? ए आन. आन. तो द आंसर वुड बी Here the error is many a की जगह क्या होगा? Many an लगेगा. A की जगह पे an होगा. That is the answer. Now that is a tricky question. You can see. जो आपने पढ़ा वो सही लगा है, but you need to also see logically. Overall आपको error निकालना है. Paper में they are not going to be very fair. जरूरी नहीं कि वो आपको एक हमेशा simple ही question उठा के दें. They can frame the question as per their own requirements. So please understand this. I hope this is clear. Coming on to question number 4th. Yesterday, a large number of employees had gone on strike. Okay? Yesterday, a large number of employees had gone on strike. Fine? Please understand, kya diya hai?
a number of दिया है. If you remember, a number of के बाद अगला वर्ड क्या होता है? प्लूरल. क्या दिया है यहां पे हमको? employees. सही है, राइट? आगे वर्ब कैसी लगती है? प्लूरल. अ नंबर ऑफ के साथ वर्ब कैसी लगती है? प्लूरल. आगे क्या दिया है? हार्ड. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, ये जो यहां पे दिया है हार्ड, इज इट राइट और रॉन्ग? इज इट राइट? यस इट इज राइट. आप यहां पे एरर नहीं निकाल सकते. व्हाई? लेट मी एक्सप्लेन इट टू यू. हैज ले लीजिए, चाहे आप हैव ले लीजिए. हार्ड किससे बनता है? हैज और हैव से. हार्ड हमेशा पास्ट टेंस में होता है. तो हार्ड को ना आप सिंगुलर कह सकते हैं, ना प्लूरल कह सकते हैं. हार्ड इज बोथ. इट इज सिंगुलर ऑल्सो एंड इट इज प्लूरल ऑल्सो. इट इज ऑलवेज यूज इन द पास्ट टेंस. सो हियर इन दिस सेंटेंस हार्ड गलत नहीं होगा. और अगर हार्ड गलत नहीं होगा, बाकी सारी चीजें बिल्कुल सही हैं. नाउ इन दिस केस क्या आंसर होना चाहिए हमारा? नो एरर. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. ओके, कम ऑन, कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए क्या दिया है. The total number of candidates have risen by leaps and bounds. The total number of candidates. Please remember the number of के बाद अगला वर्ड क्या लगता है? Plural, right? क्या दिया है देखिए? The total number of candidates, right? दिया है. उसके बाद verb कैसी लगती है? You remember I told you verb कैसी लगती है हमारी? Singular. आगे क्या दिया है देखिए? Have. क्या सही है? No. करेक्ट क्या होगा? हैव की जगह पे क्या लगेगा? हैज. हैज रिजन बाय लीप्स एंड बाउंड्स. लीप्स एंड बाउंड्स का मतलब क्या होता है? लीप्स एंड बाउंड्स एक मुहावरा है. इसका मतलब होता है, आपने सुना होगा हिंदी में, दिन दुगनी रात चौगुनी, जो हम लोग बोलते हैं बहुत तेजी से जब कोई चीज, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जिसे कहते हैं किसी भी चीज में, उसे कहते हैं. ठीक है, तो प्लीज अंडरस्टैंड दिस. आई होप ये क्लियर होगा आपको. कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, देख सकते हैं आप लोग आराम से यहाँ पे क्या दिया है. नेक्स्ट क्वेश्चन, A good many sheep are reared in the hills. A good many sheep are reared in the hills. A good many sheep are reared in the hills. A good many. याद करिए रूल. A good many, a great many. Next word क्या लगता है? Plural. Verb क्या लगती है? Plural. Right? If you remember that. A good many sheep. Sheep सही है, गलत है? Correct क्या होगा? Sheeps. This sentence. Let me tell you. This sentence. Is no error. ये बिल्कुल ठीक है. Why? There are certain students जिनको दिमाग में लगा होगा, sir, मतलब जब हम बात कर रहे हैं sheep, sheep तो एक, जैसे sheep क्या होती है? भेड़, right? मवेशी जैसे आप नॉर्मली कहते हैं, तो sheep भेड़ को बोलते हैं. तो एक sheep के लिए, एक एक भेड़ के लिए तो हमने sheep लगा दिया. कई सारी भेड़ होंगी तो sheeps होगा ना. Wrong students. अगर आपने ऐसा सोचा है तो ये आपका आंसर गलत है. क्यों? क्योंकि शीप अपने आप में सिंगुलर भी और प्लूरल भी है. शीप का प्लूरल नहीं होता, शीप्स नहीं होता. शीप ही सिंगुलर है, एक वचन भी यही है, बहुवचन भी यही है. इस चीज को याद रखिएगा. आई होप ये क्लियर होगा आपको. फाइन. सो अकॉर्डिंग टू दिस, क्या सेंटेंस में कोई गलती है? नो, देयर इज नो मिस्टेक. दिस सेंटेंस इज नो एरर. ओके, लेट अस सी द नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है. द पोटेंशियल ऑफ ऑल डिपेंड्स ऑन द टोटल नंबर ऑफ वर्क दे डू. सभी लोगों का जो पोटेंशियल है, राइट, ये किस पे डिपेंड करता है? जो टोटल काम वो करते हैं इसके ऊपर निर्भर करता है, राइट? प्लीज सी दिस, आप देख सकते हैं. द पोटेंशियल ऑफ ऑल डिपेंड्स ऑन द टोटल नंबर ऑफ वर्क दे डू. क्या इसमें कोई गलती है? डू यू फाइंड एनी एरर? ध्यान से देखिए, यू विल फाइंड एन एरर. बहुत, लेकिन आपको लॉजिकली देखना होगा. अगर आप ध्यान से नहीं ऑब्जर्व कर पाए, यू विल नॉट बी एबल टू फाइंड आउट द एरर. प्लीज सी दिस, क्या लगता है आपको? Did you find it? Okay, let me tell you. The answer is the potential of all depends on the total number of. The number of, याद है आपको? The total number of, right? आप यहां से मैच कर रहे होंगे रूल से. आगे अगला वर्ड देखिए क्या दिया? Work, right? Work. तो वर्क के बदले क्या होना चाहिए था? Works. बट वर्क और वर्क्स में मीनिंग, आपको वर्क मतलब क्या होता है? कार्य, कोई भी काम. कार्य कौन सी इंग्लिश होती है? आप वर्क्स बना पाएंगे उसका? नहीं बना सकते. सो इन दैट केस एक्चुअली यहां पे एक एरर, जानते क्या है? दिस इज द लॉजिकल एरर. वर्क का वर्क्स होता ही नहीं है, काम का काम ही नहीं होता है, राइट? कार्य का कार्य नहीं होता है. प्लीज रिमेंबर दैट. वर्क अपने आप में एक सिंगुलर टर्म है,
इट्स एन अनकाउंटेबल नाउन, तो वर्ब का वर्ब्स नहीं लगा सकते. इन दैट केस आपका एरर क्या है? यहां पे नंबर ऑफ गलत है. प्लीज अंडरस्टैंड, टोटल नंबर ऑफ वर्क नहीं होता, टोटल अमाउंट ऑफ वर्क होता है. यहां पे करेक्ट क्या होना चाहिए? द टोटल अमाउंट ऑफ वर्क. क्लियर हुआ आपको? नाउ दिस इज अ ट्रिकी क्वेश्चन. इट इज अ प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन गिवन इन सीडीएस एग्जामिनेशन. ये सीडीएस एग्जामिनेशन का एक प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन मैंने यहां पे उठाया है. सो आई होप ये क्लियर होगा. इस तरह से ट्रिकी क्वेश्चन भी आ सकता है. क्वेश्चन इज नॉट टफ, इट इज ट्रिकी. वो आपको ट्रिक कर सकते हैं. यू मस्ट बी नोइंग एवरी फैक्ट इन डिटेल. हर एक एंगल से आपको सोचना होगा. एंड इट इज वेरी इजी वंस यू नो मास्टर दिस. आपको प्रैक्टिस अपने आप आ जाएगी. प्रैक्टिस करते करते यू विल बी एबल टू मास्टर दैट. आई एम वेरी श्योर ऑफ दैट, राइट? सो फिलहाल अभी समझने के लिए क्या है, यहां पे एरर है. लेकिन क्या एरर है? द टोटल नंबर ऑफ वर्क्स नहीं करना है आपको. वर्क वर्क ही रहेगा. नंबर के बदले क्या लगाएंगे? अमाउंट ऑफ, द टोटल अमाउंट ऑफ, राइट? सो दिस इज व्हाट इट इज. द सेवेंथ क्वेश्चन, द आंसर इज नंबर के बदले क्या लगेगा? अमाउंट. कमिंग ऑन टू द एथ क्वेश्चन, एज यू कैन सी बिफोर योर स्क्रीन, क्या दिया है? मेनी अ मैन गेव अप व्हेन ही वॉज टू रीच हिज गोल. मेनी अ मैन गेव अप. बहुत इजी क्वेश्चन है. अब तक मेरे हिसाब से आपको समझ में भी आ गया होगा कि क्या एरर है. मेनी अ के बाद अगला वर्ड क्या लगता है? सिंगुलर. यहां पे क्या दिया है? मैन. तो मैन की जगह पे क्या होगा यहां पे? मैन. ओके, सो आई होप क्वेश्चन नंबर 8 इज वेरी सिंपल. आई विल नॉट बी यू नो गेटिंग इनटू मच डिटेल्स ऑफ एक्सप्लेनेशन. अब तक आपको समझ में आ चुका होगा मैन के बदले मैन होगा. ओके, क्वेश्चन नंबर 9, यू कैन सी अ गुड मेनी अपॉर्चुनिटी वॉज लॉस्ट. अगेन अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. अ गुड मेनी, अ गुड मेनी के बाद सब कुछ क्या होता है? प्लूरल, इफ यू रिमेंबर दैट रूल, राइट? नाउ टू सी दिस यू कैन अंडरस्टैंड. अ गुड मेनी अपॉर्चुनिटी वॉज लॉस्ट. करेक्ट आंसर क्या होगा? अपॉर्चुनिटी की जगह पे क्या होगा? अपॉर्चुनिटीज होगा. और वॉज के बदले क्या होगा? वर होगा, राइट? अ गुड मेनी अपॉर्चुनिटीज वर लॉस्ट. आई होप दिस इज क्लियर. कमिंग ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द सेशन, दैट इज द फ्यू नंबर ऑफ कैंडिडेट्स has gone down by 2%. The few number of candidates. Again a very tricky question. ध्यान से देखेगा. This is similar to question number जो हम लोगों ने अभी इससे पहले देखा था, 7th. याद होगा आपको. थोड़ा ध्यान से देखेगा. Right? You would be able to get the answer. क्या दिया है? The few number of candidates has gone down by 2%. Right? This is what it is given. Try to find out the error. क्या लगता है आपको? What is the mistake over here? Please see clearly and then act accordingly. Please see this. क्या लगता है आपको? The few number of दिया है. Please see this carefully. The few number of candidates. कोई गलती? Yes, there is a big blunder over here. If you can recollect what did I tell you in question number 7th. याद करिए, क्वेश्चन नंबर 7th मैंने जैसे बताया था, इसी तरह से यहां पे भी है. यहां पे ट्रिक कर रहे हैं वो आपको. प्लीज सी द टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स होता तो ठीक था, राइट? इस तरह से होता तो फिर भी ठीक था. लेकिन द फ्यू नंबर ऑफ कैंडिडेट्स का मतलब क्या होता है? या तो फ्यू लगा लीजिए, फ्यू भी एक एडजेक्टिव है, नंबर ऑफ भी एक एडजेक्टिव है. इन दोनों को साथ में रखने का कोई सेंस नहीं है. दिस इज रॉन्ग. अगर आप द फ्यू नंबर ऑफ बोलेंगे, ये कौन सी इंग्लिश होती है? या तो आप बोलिए, या तो आप ऐसे बोलिए द फ्यू कैंडिडेट्स, दैट इज राइट. The number of candidates, that is right. But if you merge both of them unnecessarily, if you say the few number of candidates, this is wrong. Iska koi sense nahi hai. Now in that particular case, you need to understand that this is how you have to deal with the questions in paper. Yahan pe correct kya hoga? Yahan pe aap few ko hata denge. Kya bolenge? The number of candidates. That is the correct answer. I hope you understood this question. Right? So students, till now I have tried to cover adjectives, articles holistically. I have tried to cover every parameter that is essential for you in your written examination. I hope this lecture helps you a lot. And if you really find our initiative to be good, please like, share and subscribe this channel. And recommend it to your fellow aspirants as well, right? So I hope the things were clear to this. And I request you that whenever you are about to solve some questions, please revise and try to make notes out of it, right?
try to make notes out of it and then revise and try to solve as many questions as you can. जो भी आज हमने यहाँ पर सीखा उसको previous year papers में से निकाल करके सर्च करिएगा, देखिएगा कि कितने इसके क्वेश्चंस कैसे कैसे आते हैं एनडीए में, सीडीएस में, हर जगह पे. इवन मैं आपको ये बता दूं, अगर आप किसी और भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए, इफ यू आर प्रिपेयरिंग, इफ यू आर थिंकिंग ऑफ टू अपियर फॉर एग्जाम्पल लाइक एसएससी और एनी अदर थिंग, व्हाटएवर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर, इट वुड बी वेरी हेल्पफुल फॉर एवरी एग्जामिनेशन, राइट? सो आई होप दिस सेशन वॉज यूजफुल फॉर यू, राइट? सो वील कीप इट हियर टिल द डे एंड thank you for listening to us. Thank you to visit Shield Defense Academy. Let us take ahead a step to forge. Thank you.